श्रीरामपुरात ईदच्या पैसांचे आमिष दाखवून महिलेची दागिने काढून फसवणूक श्रीरामपूर ईदच्या निमित्ताने सौदी अरेबियातून गरीब आणि विधवा महिलांसाठी पैसे आल्याचे आमिष दाखवून एका अज्ञात व्यक्तीने हसीना गफूर पठाण रा श्रीरामपूर या महिलेची बावन्न हजार तीनशे रुपये किमतीचे दागिने घेऊन फसवणूक केल्याची धक्कादायक घटना उघडकीस आली आहे या प्रकरणी श्रीरामपूर शहर पोलीस ठाण्यात फसवणुकीचा गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे मिळालेल्या माहितीनुसार हसीना गफूर पठाण यांनी दिलेल्या फिर्यादीवरून दिनांक सात जून रोजी रात्री उशिरा गुन्हा रजी पाचशे बावन्न बाय पंचवीस अन्वये भारतीय न्यायसंहितेच्या कलम तीनशे अठरा एक आणि तीनशे अठरा दोन प्रमाणे गुन्हा दाखल करण्यात आला आहे फिर्यादीनुसार आरोपीने पठाण यांना सौदी अरब येथून गरीब व विधवा महिलांसाठी ईदच्या अनुषंगाने पैसे आले आहेत आणि ते वाटप चालू आहे तुम्ही तुमचे दागिने काढून ठेवा असे सांगून त्यांना श्रीरामपूर शहरातील एका सोनार दुकानात नेले तेथे त्यांच्याकडे आठशे रुपये रोख रक्कम आणि तीन ग्राम सोन्याच्या कानाच्या बाळ्या पाच ग्राम कानाचे टॉप्स अर्धा ग्राम नाकातील मुरणी बारा ग्राम सोन्याचे मणी अठ्ठेचाळीस नग असे एकूण बावन्न हजार तीनशे रुपये किमतीचे दागिने काढून घेतले त्यानंतर ते, ते दागिन्यांची पोटली बांधत असल्याचे दाखवून प्रत्यक्षात त्यांची फसवणूक केली असल्याची माहिती सदर फिर्यादी महिलेने दिली आहे क्या हुआ था मेरे को है ना उन्हें यहाँ से लाया सोनार ग लेगा मेरे कान में के काटा बाजुक से वो बाजुक रोका क्या मेरे के पास उधर रुकता तो है, तो है वो वो मुसलमिन का था उसके सिर में टोपी थी ऐसा मुँह को रुमाल बांधे हुआ था उन्हें आन फिर मेरे को यहाँ लाया रिक्शा में यहाँ लाया फिर बो, तो बोगदे तो के तो पास ले गया तो वहाँ से वापिस लाया फिर ये बुढ़ी को बोले इतना चीज़ा सामान बोले मेरा पा साढ़े पाँच तो सोना था वो बोले यहाँ संभाल के रख हम अब भी आते बोले तहसील में से आते बोले इनको बेगो को पैसे देने के हैं बोले सरकार दे रहा बोले सऊदी अरब से पैसे आ बोले तो उनको बोले पचास हजार रुपये देने के फोन पे बात करने का उन्हें उन्हें ऐसा बोलने का फोटो निकालने के लिए बोले इनका पूरा सोना काटने लगा बोले फिर मेरा उन्हें सोना काटने को लगा ये क्या है वो हत्ती है तो कौन सी दुकान है वो सोनार गली में वहाँ मेरे वहां उन्हें खाला बोले सौ खाला को, बोले, ले जाते बोले, इसको बेवा को पैसे देने के बोले फोटो काटने का बोले बेवा के पैसे आए ले बोले सऊदी अरब से तो फिर वो बुढ़ी के पास दिया मेरा डागीना मेरे पॉकेट वगैरह सब दिया उसके पास फिर उसने वो बुढ़ी को सौ रूपये दिया बोले इसको चूड़े पहनने को कहने बोले तुकू और हम आप भी आते बोले रिक्शा से फिर मेरे को रिक्शा से उन्हें तहसील में लेके लेकेगा तहसील में बाद में ले जाने के पाठक पे नहीं लेगा पाठक पे ले जाने के बाद में ऐसा काम को फोन लगा रहा हाँ बोले खाला को पैसे देने के खालू को भी पैसे देने के अनु मेरे को ऐसा बोला फिर मेरे को बोले खाला तू यहाँ बैठ बोले यहाँ मेरे को गाले के नजर को पारे पे बैठाया कहा दिखे, नहीं तो पता नहीं देर पे बैठे थे। मैं दो बना के बूढ़ी को बोली मेरे डागे ने कहा बूढ़ी मेरे यहाँ पैकेट का तेरा तो तेरा घर वाला था कि क्या है तो बोले उन्हें लेके चलेगा फिर मैंने ये तकरार ली अरे मुझे कोर्ट में पोलिस वहाँ मैं जोरों जोरों से चिल्ला रही

तीन तोले के बाले है दो तोले का पोत है पाँच ग्राम की के सात सौ है आधे ग्राम की फुल्ली है नाक के मेरी इतना है और आठ सौ रुपये है मेरे अंदर इतना मेरे के हाथ का दादा बिल्कुल <laughs> या घटनेने शहरात खळबळ उडाली असून अशा आमिषांना बळी न पडण्याचे आवाहन पोलिसांनी केले आहे या गुन्ह्याचा पुढील तपास श्रीरामपूर शहर पोलीस ठाण्याचे पोलीस निरीक्षक यांच्या मार्गदर्शनाखाली शिंदे करत आहेत तिरंगा न्यूज साठ असलम बिन्सात श्रीरामपुर